दोस्तों, आज के जमाने में पूरा देश जैसे जैसे टेक्नोलॉजी में आगे बढ़ता जा रहा है, वैसे ही टेक्नोलॉजी का भी बहुत ज्यादा विकास हो रहा है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, किस प्रकार से यह मशीन है पूरे रोड के कचरे को हवा के प्रेशर से साफ कर रही है और कचरे को अपने अंदर लेकर भी बाहर फेंक रही है। हम आपको बता दें कि इस मशीन का प्रयोग होता है जब कोई भी रोड या सड़क बन रही होती है तो उसके किनारे पर जो भी डस्ट होती है उसको हटाने के लिए इस मशीन का प्रयोग किया जाता है। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।